अरे रुकिए रुकिए, आपका मोबाइल गिर गया है। आपका बहुत बहुत शुक्रिया। क्या करने गया था? चल तुझे भी घर पे बताती हूँ। अरे चंपा की चाबी गिर गई, इसे मैं उठा लेता हूँ। अरे मेरी चाबी नहीं मिल रही। मैं नहीं बताऊंगा, नहीं तो चंपा मुझे फिर से मारेगी। क्या तुमने मेरी चाबी देखी है?